बस। पेन आपका ट्रिगर करता है तो वो कितनी देर तक जाता है फिर? जब तक मैं टैबलेट यूज ना करूं। ये देखें, ये रहा, ये जी ये देखें, हाँ। ये इसमें पेन नहीं होगा आपको। लूज, यस। अब देखें, अब मैं इसको प्रेशर दे रहा हूँ, कैसे? नहीं हो रहा ना, बस। डॉक्टर उमर ने मेरा बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया, मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। तो मैं आप सबको भी रिकमेंड करती हूँ कि आएँ डॉक्टर उमर से अपना ट्रीटमेंट करवाएं।